भाई किंग कोबरा का इतना खतरनाक मंजर आपने शायद ही पहले कभी देखा होगा। दरअसल हरिद्वार में गंगा किनारे इस 15 फीट लंबे किंग कोबरा को कई दिनों से घाट पर मंडराते देखा जा रहा था, लेकिन गलती से आज किंग कोबरा इस भाई के हत्थे चढ़ जाता है, जिसके बाद भाई अपनी जान जोखिम में डालकर कोबरा का रेस्क्यू करने भीड़ जाते हैं। पर इतने खतरनाक मॉन्स्टर को पकड़ पाना कोई बच्चों का खेल नहीं था, क्योंकि किंग कोबरा बार बार आक्रामक होकर आदमी पर हमला किए जा रहा था। लेकिन भाई भी बहादुरी दिखाते हुए किंग कोबरा का मुंह काले कपड़े से ढक देते हैं और धीरे धीरे सावधानी पूर्वक पूंछ पकड़कर रेस्क्यू हुक की सहायता से कोबरा को कपड़े के अंदर बंद कर देते हैं। पर कहीं सांप निकलकर भाग न जाए, इसलिए रॉड को 3-4 फेरा घुमाकर झोला को पूरा टाइट कर देते हैं। लेकिन इतना रिस्की काम के बाद भी आपने भाई को लाइक नहीं किया।